बारिश थमी ज़रूर है, मगर दरिया का पानी अब भी उबलता हुआ बह रहा है। पहाड़ों से आने वाला तूफ़ानी रेला दरिया के किनारे तोड़ता हुआ आगे बढ़ा और यूं पूरे इलाके को अपनी लपेट में ले लिया। खेत, जो कभी सुनहरी फसलों से भरे रहते थे, आज दरिया के बहाव में डूबकर बर्बादी की तस्वीर बन गए हैं। किसान की मेहनत, साल भर की कमाई, सब कुछ पानी बहा ले गया। गांव के लोग छतों और ऊंची जगहों पर पनाह गज़ीन हैं। इनकी नज़रें मुसलसल इस दरिया के बेकाबू पानी को देखती हैं और दिल में एक ही दुआ है, या अल्लाह रहम फरमा। ऐसे में रेस्क्यू टीमें दरिया के असी बहते पानी को चीरती हुई कश्तियों पर पहुंचती हैं। हुकूमत के जवान लाइफ जैकेट्स, राशन और दवाइयाँ लेकर निकलते हैं। कोई बुज़ुर्ग को सहारा देकर कश्ती में बैठाता है, कोई बच्चों को बाहों में उठाकर महफूज जगह ले जाता है। राशन तकसीम हो रहा है, पीने का साफ पानी दिया जा रहा है और आर्जी कैंपों में इलाज और सहारा फराहम किया जा रहा है। बेयार व मददगार लोग अब सुकून की सांस ले रहे हैं। ये मंज़र सिर्फ इमदाद का नहीं, ये इस भाईचारे का है जो इस्लाम हमें सिखाता है। दरिया के तूफ़ानी पानी ने चाहे सब कुछ बहा दिया हो, मगर ईमान और हौसला अभी भी कायम है। और आखिर में दुआ के लिए हाथ उठते हैं। दरिया के किनारे खड़े लोग एक ही सदा बुलंद करते हैं, मुश्किल वक्त गुज़र जाएगा, हम दोबारा